हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं बालापीर इलेक्ट्रॉनिक चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, हमारे पास एक चाइना का टीवी आया है बनने के लिए। इसमें चाइना किट लगा हुआ है, ठीक है। ये सेनीविजन का टीवी है कंपनी का, और इसमें साउंड प्रॉब्लम। चलिए आपको DTH स्टार्ट करके दिखाते हैं कि इसमें साउंड किस किस्म का आ रहा है। तो दोस्तों, हमने DTH स्टार्ट कर दिए हैं। अब देखिए इसका साउंड, इस साउंड में इसका कैसा खराबी है। देखिए दोस्तों, ये साउंड ऐसा ही बज रहा है, पूरी तरह इसका साउंड फटा फटा हुआ आ रहा है और गला बैठा की तरह, गला बैठा हुआ। तो इसी को दोस्तों हम बनाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम टीवी को खोल लेते हैं, टीवी के पीछे चलेंगे और टीवी बनाने की प्रक्रिया शुरू करेंगे। तो देखिए दोस्तों, हम टीवी को खोल दिए हैं और टीवी के पीछे आ गए हैं। और इसमें जो सिस्टम IC ये लगा हुआ है दोस्तों, यह 8895 है और इसका अलॉट नंबर है 7DN5, ठीक है। और इसमें ये भटकल सेक्शन है दोस्तों। तो इसमें LA 78040 IC है। इस EST का नंबर है दोस्तों 4014K। और यहाँ पर देखिए दोस्तों STR लगा हुआ है। यह STR का नंबर है दोस्तों 5L0380, ठीक है। 380 का 4 पिन का ही STR होता है। और यहाँ पर साउंड सेक्शन है। तो दोस्तों, हमारा इसमें आवाज़ का प्रॉब्लम है, तो हमारा साउंड सेक्शन में ही खराबी है। तो दोस्तों, साउंड का प्रॉब्लम 2 जगह से आता है। फर्स्ट हमारा आपको DTH से भी आता है और ये टीवी से भी आता है। तो दोस्तों, ये हमारे पास बनने के लिए आया है। तो DTH हमारा सही है, तो हमारा खराबी टीवी में ही है। तो दोस्तों, हम टीवी को ही बनाएंगे। तो चलिए कुछ पिन इसका छटका देते हैं। और सबसे पहले दोस्तों, इसका जो फटा फटा आवाज़ आ रहा है वह वोल्टेज वगैरह कुछ चेक कर लेते हैं। और उसके बाद दोस्तों बताएंगे कि इसको कैसे बनाते हैं, ठीक है। दोस्तों, चलिए इसका वोल्टेज चेक कर लेते हैं। उससे पहले दोस्तों, मैं आपसे सादर प्रार्थना करता हूं कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया वीडियो के नीचे लाल रंग से सब्सक्राइब लिखे हुए को टच कर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही घंटी बटन को टच कर ऑल नोटिफिकेशन कर लीजिए, ताकि आपको नए वीडियो का मैसेज सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, हम वोल्टेज चेक करेंगे साउंड सेक्शन का। तो साउंड सेक्शन के लिए देखिए दोस्तों, यह पावर सप्लाई है। आउटपुट सेक्शन, तो यहाँ से दोस्तों 15-16 वोल्ट की सप्लाई आउट होता है। और यहाँ से यहाँ, और यहाँ से रेजिस्टेंस द्वारा दोस्तों यहाँ आ गया। और यहाँ आने के बाद दोस्तों, ये देखिए हमारा यहाँ पर साउंड IC लगा हुआ है। तो दोस्तों, हमारा साउंड IC को सप्लाई मिलता है। तो इस सप्लाई को सबसे पहले नाप लेते हैं कि किस पिन पर कितना सप्लाई आ रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, हम टीवी को स्टार्ट कर दिए हैं। और सबसे पहले हम यहाँ पर वोल्टेज देखेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा वोल्टेज यहाँ पर 17 वोल्ट दिखा रहा है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए 16.96 वोल्ट, लगभग 17 वोल्ट। अब देखिए दोस्तों, हमारा यहाँ पर वोल्टेज, ये देखिए सप्लाई वोल्टेज हमारा आ रहा है, सही है। और जितना सप्लाई वोल्टेज आ रहा है इससे आधा सप्लाई, यानी जितना यहाँ पर वोल्टेज आ रहा है उससे आधा सप्लाई 8 वोल्ट, 8.5 वोल्ट के करीब यहाँ पर हमको सप्लाई मिलना चाहिए कंडेंसर के पिन पर, जो यह कैपेसिटर लगाकर। और यहाँ पर देखिए ये स्पीकर का कनेक्शन लगा हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा स्पीकर का कनेक्शन लगता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, हमारा यहाँ पर भी वोल्टेज आ रहा है। और ये देखिए हमारा ऑडियो भी दोस्तों क्लियर है। दोस्तों, हम करेंगे यहाँ कि यहाँ पर जो कैपेसिटर लगा हुआ है, जो स्पीकर का कनेक्शन दे रहा है, इस कैपेसिटर को सबसे पहले बदल देंगे। हो सकता है कि दोस्तों इस कैपेसिटर को लो होने के कारण आवाज़ हमारा बैठा हुआ फटा फटा नज़र आ रहा है। तो सबसे पहले इस कैपेसिटर को बदल लेते हैं। उसके बाद देखते हैं कि यह ठीक होता है कि नहीं। अगर नहीं ठीक होगा तो दोस्तों हम फिर IC से रिलेटेड इसका पार्ट को चेक करेंगे। अगर ठीक हो जाता है तब तक कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। तो वोल्टेज आपको चेक करके दिखा दिए हैं। चलिए कैपेसिटर बदल के देख लेते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले इस कंडेंसर को निकाल लेते हैं बाहर, तब हम बदलेंगे। तो सबसे पहले इसका रांगा हमको हटाना होगा, तभी यह कंडेंसर बाहर निकल पाएगा। और देखते हैं कि ये कितना नंबर का कंडेंसर लगा हुआ है, ठीक है। ये दोस्तों निकल गया। यह दोस्तों हमारा कैपेसिटर है 470 MUF 16 वोल्ट, यानी 470 MFD 16 वोल्ट का कैपेसिटर है। आप ध्यान से देख लीजिए। देखिए दोस्तों, अब हम ऐसा कंडेंसर कैपेसिटर लगाएंगे। तो दोस्तों, हमारे पास सेम नंबर का कैपेसिटर नहीं है। देखिए हमारे पास 2 किस्म का कैपेसिटर है। एक है 220 MUF MFD
25 वोल्ट और दूसरा है 1000 MUF 16 वोल्ट। ठीक है, ये कैपेसिटर है। तो सबसे पहले हम इस कैपेसिटर को लगा कर देख लेते हैं। ठीक है, और इसमें दोस्तों नेगेटिव पॉजिटिव होता है। तो ये हमारा नेगेटिव का चित्र है और इस साइड पॉजिटिव है। तो नेगेटिव को नेगेटिव में और पॉजिटिव को पॉजिटिव में लगाएंगे तभी दोस्तों यह हमारा काम कर पाएगा, अन्यथा यह कैपेसिटर जल जाएगा। तो चलिए इस न्यू कैपेसिटर का लगा लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको चेक करके फिर दिखाएंगे। तो दोस्तों ये देखिए हम यहाँ पर यह कैपेसिटर बैठा दिए हैं। अब चलिए दोस्तों टीवी स्टार्ट करके देख लेते हैं इसका साउंड, कि हमारा साउंड वाला समस्या ठीक हुआ कि नहीं। दोस्तों हमने टीवी स्टार्ट कर दिए हैं और ये भी कोड भी हम दोस्तों लगा चुके हैं। अब देख लेते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सही हुआ कि नहीं। चलिए साउंड बढ़ा लेते हैं। ईश्वर के घर है, मंदिर मस्जिद हो या गुरुद्वारा, देश हो भाईचारा। साउंड तो हम बढ़ा लिए हैं दोस्तों, लेकिन कुछ ठीक हुआ है, लेकिन अभी भी दोस्तों थोड़ा सा इसमें कमी है, कुरकुरा रहा है। चलिए आप देख लीजिए, पिक्चर भी सही है। ठीक है, और साउंड भी सुन रहे हैं। अब थोड़ा देर हम इसको चलने देते हैं और देखते हैं कि आवाज़ और बैठता है कि क्या। अगर बैठ जाता है तो यह कैपेसिटर हमारा सही है, हम इसको जस का तस लगा देंगे फिर, और उसके बाद दूसरा प्रॉब्लम हम चेक करेंगे। नहीं दोस्तों, हमारा प्रॉब्लम सही नहीं हुआ, हमारा प्रॉब्लम दूसरा है। तो हम फिर अच्छी तरह चेक कर लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको दिखाएंगे। आप इसका प्रॉब्लम साउंड भी सुन रहे हैं दोस्तों, कि साउंड भी इसका फटा हुआ आ रहा है। दोस्तों हम इसका ये देखिए कैपेसिटर, रेजिस्टेंस और यहाँ पर जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, यह सब हम चेक कर लिए हैं। हमारा खराबी नहीं बुझा रहा है कहीं पर। तो हमको लास्ट में आईसी बदल कर देखना पड़ेगा, क्योंकि आईसी लीक हो जाएगा तो हमें पता नहीं चलेगा। और आवाज़ दोस्तों धीरे धीरे यह बैठ भी जाता है। शुरू में थोड़ा सा ठीक रहता है और 10 मिनट 15 मिनट के बाद दोस्तों आवाज़ धीरे धीरे पूरा फट जाता है और बैठ जाता है। तो हो सकता है कि हमारा आईसी हीट होने के कारण ऐसा हो रहा हो। तो हम आईसी को पहले न्यू लगा लेते हैं। ये देखिए, और इसमें आईसी है CV203, आपको आईसी दिखाते हैं। ये दोस्तों आईसी है CV203। ठीक है, तो ये न्यू आईसी है। तो हम इस पुराने वाले आईसी को बाहर निकाल कर और नया आईसी लगा देते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको चेक करके फिर दिखाएंगे। दोस्तों हमने आईसी बदल कर और टीवी स्टार्ट कर दिए हैं, लेकिन दोस्तों हमारा साउंड में प्रॉब्लम है। हमारा साउंड अभी ठीक नहीं हुआ, हमारा प्रॉब्लम जस का तस है। तो हमारा प्रॉब्लम अब दूसरी जगह है। अब हमको इसको अच्छी तरह बारीकी से चेक करना है, तब हम आपको बताएंगे कि यहाँ से प्रॉब्लम है। दोस्तों हमारा प्रॉब्लम टीवी का बिल्कुल सही हो गया है। तो इसमें जो खराबी था दोस्तों, हमारा ये जो मेन सिस्टम आईसी देख रहे हैं, इसका पिन जो है कुछ पिन ड्राई सोल्ड था, और इसी के कारण दोस्तों ऐसा हो रहा था। तो देखिए यह टेलीस्कोप है। तो टेलीस्कोप के सहारे हम उलट कर देखे थे तो फटा हुआ पिन नजर आया था। तो हम इस आईसी के सारे पिन को एक बार पुनः सोल्डिंग कर दिए, और सोल्डिंग करने के बाद जो है दोस्तों ये देखिए यहाँ पर एक कैपेसिटर है 1 MUF 50 वोल्ट का। इस कैपेसिटर साउंड सेक्शन के लिए इनपुट पिन है। जब हमारा साउंड एवी का इन करता है इससे, तो यह कंडेंसर से होकर और आईसी को आता है। तो यह हम कैपेसिटर भी कंडेंसर भी चेंज कर दिए हैं यहाँ वाला। और दोस्तों हमारा प्रॉब्लम बिल्कुल सही हो गया है। तो सबसे पहले आप स्क्रीन देख लीजिए, इसका देखिए स्क्रीन पूरी तरह सही है। और उसके बाद दोस्तों अब हम आपको साउंड तेज कर कर सुना देते हैं। ठीक है, टीवी पूरी तरह चालू है। तो चलिए हम साउंड को तेज करते हैं और आप ध्यान से तेज सुन लीजिए। देखिए दोस्तों हम रिमोट से साउंड को बढ़ा दिए हैं, और जो साउंड पहले बैठा हुआ और फटा नजर आ रहा था, अब दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम हमारा। मेरा नाम दिनेश है, मैं ग्राम सेवक हूँ। यह पूरी तरह ठीक हो गया है। ठीक है, अब चलिए आप स्क्रीन देख लीजिए और साउंड सुन लीजिए। जी आपको यहाँ कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए, मैं आपकी मदद करने के लिए तैयार हूँ। कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, ओके। और वैसे ये मेरे साथी ऑफिसर है मिस्टर नदीम। ठीक है दोस्तों, मेरा नाम है। तो हमारा जो प्रॉब्लम था इस साउंड सेक्शन में नहीं था, हमारा प्रॉब्लम मेन सिस्टम आईसी में था जी। ठीक है, तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो बाईं साइड अंगूठे के निशान पर टच कर एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए,
साथ ही घंटे बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए। अगर आपके मन में किसी प्रकार का कोई सवाल हो तो कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका आपको जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों।